तो हेलो गाइस, तो मैं आज आपको एक मूवी रिकमेंड करने वाला हूँ जिसका नाम है राइफल क्लब। तो इस मूवी में क्या होता है कि बंदूक चलाने वाले और बंदूक बेचने वालों के बीच में हो जाती है वॉर, मतलब उनमें भसड़ मच जाती है। तो यही देखने का, और इसमें आपको क्लाइमैक्स देखने को मिलेगा, प्लस अनुराग कश्यप की वही बेस्ट एक्टिंग भी आपको देखने को मिलेगी। और मूवी आपको नेटफ्लिक्स में मिल सकते हैं। वैसे ये मूवी थिएटर में भी आई थी लेकिन मैं देख नहीं पाया, तो आप ज़रूर जाके देखिए, बिल्कुल भी स्किप नहीं कर सकते आप, इतना ग्रिपिंग है मूवी। तो चलो, लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो।